यह है जंगल का असली डॉक्टर ऑक्सपेकर पक्षी। इस पक्षी को जानवरों का सरकारी डॉक्टर भी कहा जाता है। यह बड़े बड़े से जानवरों के पीठ पर बैठकर उनके शरीर से कीड़े और खून चूसने वाले परजीवी निकालता है। ऑक्सपेकर पक्षी की चोंच बहुत तेज और नोकीली होती है, जिससे वो त्वचा को आसानी से काट सकता है। उसी के साथ वो दूसरे जानवरों के लिए सिक्योरिटी गार्ड का भी काम करता है। जब कोई शिकारी किसी जानवर के पास आता है तो ये पक्षी तेज आवाज करके दूसरे जानवरों को खतरे की चेतावनी भी देता है। पर चौंकाने वाली बात यह है कि कभी कभी वो दूसरे जानवरों की जख्म को चोट पहुंचा सकता है, क्योंकि उसे खून पीना भी पसंद है।